हाय फ्रेंड, जय गोपाल जय गो माता। तो आज वीडियो रे भी मु किछिटा गाई सेल करिवार अछि जो सेलर मते पठेइचंती सेमानक पाई ही ए वीडियोटी कहिना किछिटा गाई अछि जाजपुर रो अछि भद्रक रो अछि तो से चाहुचंती कि तांको गाई सेल करिया पे। तो मोर कोशिश रहइबो कि तांको गोटे भल सेलर को भल बायर को पाखे पहुँचेगा माने कनेक्ट करिया। तो मो वीडियो जरिया रे तो आपण मैंने कौन करूँ वीडियो को पूरा देखु, सब्सक्राइब करूँ, वीडियो को शेयर करूँ कहीं ना जदि भी कौन सी छोट चाषी गोटे गाई किनिया को चाहूँगी से डायरेक्ट जमती कि गोटे सेलर कठू डायरेक्ट कनेक्ट हो पार ता फल कौन हम कि जो इंटरमीडिएट पैसाटा जोटा लगे जो गोटे गाईर रेट बढ़ी जाए तो सहीटा कम पड़ो। तो से मोर प्रयास तो आपण मैंने मत सपोर्ट करूँ। तो मो सपोर्ट आपण सपोर्ट मिसीगले गोटे डेयरी सेक्टर रे गोटे बहुत बड़ स्टेप हम जो थे कि फार्मर बहुत बेनिफिट हेबे। तो से आपण मैंने वीडियोटी को सब्सक्राइब करूँ, वीडियोटी को पूरा देखूँ। तो आपण मानक जदि जानवर अच्छी कि बिजनेस रे केमती प्रॉफिट होची केमती लॉस होची आउ गोटे छोट स्टार्टअप जदि गोटे क्रिएट करूचंदी ताहले से स्टार्टअप को रन करिया पे कौन कौन मुश्किल अच्छी आउ कौन केमती ताको रन करिवार अच्छी आगु को केमती बिजनेस स्ट्रैटेजी अप्लाई करिवा आउ कौन कौन बिजनेस करिवा जो थे कि गोटे प्रॉफिटेबल बिजनेस हो पारिबो। आउ रियलिटी ऑफ बिजनेस माने बिजनेस जो आप करूँगी रियल लाइफ रे बिजनेस करिवार प्रोसेस कौन और रियल लाइफ रे कौन कौन प्रॉब्लम होची से सबू मु गोटे चैनल खोली जो थे कि मुझे शेयर करी। तो आपण मानक जदि बिजनेस करने टी मोटिवेशन दरकार ताले आपण माने मो चैनल को जातु माई बिजनेस डे 10 जो थे कि आपण को बिजनेस करने हेल्प हम और मोटिवेशन मिल। तो से आपण माने माई बिजनेस डे चैनल को सब्सक्राइब करूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में रहिबो। तो फर्स्ट वीडियोटी पठेइचंती जाजपुर सिंगपुर रो तो से किसी गिर गाईर फोटो भी पठेइचंती वीडियो शायद मिलबनी किंतु आपण माने फोटो रु देखि ही जानी दियंतु कि गाईटी कौन केमती अच्छी। तो से गाईर किछिटा डिटेल भी कहचंती जेमती देखुचंती फोटो रे गाई गिर गाई फर्स्ट लैक्टेशन से कहचंती आ तार गोटे बाछुरीटे हेची जहार माने से बाछुरीटी को देखुचंती व्हाइट कलर बहुत बढ़िया देखाउची कारण व्हाइट कलर बाछुरी जनरली बहुत सुंदर देखा जाती कहीं आपण मैंने जानते हैं देसी गाई व्हाइट कलर बाछुरी बहुत सुंदर लगान। तो से गोटे हरियाणा बाछुरी जन्म करची आ तार मिल्क कैपेसिटी हिसाब से 3 to 5 लीटर ता माने मिल्क कैपेसिटी एते भल ना कहीं गोटे घरे जदि आप रखुंट घरे आणिकी घास फास खाया को देकी ताले जदि आप रखुंट ताले आपण मैंने मे भी प्रॉफिट हेबे। आउ तो आपण मैंने गोटे काम करूँ भाई को डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में नंबर अच्छी। तो जमती कि बहुत लोग मत क्वेश्चन कर डिस्क्रिप्शन कौटी जिते वीडियो देखुं वीडियो तले देखिए गोटे लेटर किसी लिखा होची सेटा होची पार्ट माने वीडियो टाइटल किंतु ता तले टाइटल तले आपन को डिस्क्रिप्शन मिल जोठी आपन को पूरा फुल डिटेल्स मिल जिवो कांटेक्ट नंबर मिल जोठी मोर लिखा आइतो से मोर ऊपर क्लिक करेंगे तो ता भीतर को एंट्री कले आपन पूरा पाइबे कि गोटे गाईर डिस्क्रिप्शन जो थे कि कांटेक्ट नंबर एड्रेस पाई जिवे तो आपन ताको संगे डायरेक्ट कांटेक्ट करेंगे। आ जदि आपन वीडियोस रे मते पठेबे सेल करिया पे ताले आपन सेही डिस्क्रिप्शन में मो नंबर भी पाइबे। तो आपण माने मते वीडियो पठांतु मु आपन को वीडियो को आगो को शेयर करबी जो थे कि आपन को गाई को सेल करि परिबे। तो गाईटी रो प्राइस भी सी कहिसेंदी गाईर प्राइस से कहिसेंदी 35,000 माने 35,000 टंका रे आपन गोटे गिर गाई पाइबे जोटे कि फर्स्ट लैक्टेशन ने अछि। तो आपण माने ताको कांटेक्ट करंतु आ गिर गाई जदि किनिबार अछि ता आपण ताका संगे कांटेक्ट करंतु किंतु मोर गोटे सजेशन सब बेले रहिबो आपण माने जाईकरी विजिट करंतु जगह पर तापरे गाई को देखंतु मिल्क रिकॉर्ड चेक करंतु तापरे गाईटी को किनंतु। तो आपण का डेयरी रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व करिया को मो सब बेले तत्पर कहीं मोर प्रयास ही रहा आपण डेयरी रिलेटेड प्रॉब्लम को सॉल्व करिया पे किंतु आपण माने गोटे काम करंतु कना कॉल कले मो समस्त रेस्पॉन्स करिवा सेटा मु कहि परिबिनी कहिना प्राय मो टाइम जदी फ्री थिबो ताले मु आपण को कॉल रेस्पॉन्स करूची कना आपण माने बहुत लोग जो माने कॉल करचंदी से माने भी कमेंट करि परिबे काहे कि ना सब टाइम फ्री न थाए। तो सेति पय आपण माने कोन करंतु मते व्हाट्सएप रे मैसेज कर दियंतु मु टाइम बाहर करी से क्वेश्चन रिप्लाई दे देबी
जो रिलेटेड माने मेनली रिलेटेड केमती बिजनेस आपण करेंगे कौटू प्रॉफिट कमेबे डेयरी रिलेटेड तो सेटा मु आपन संगे शेयर करि परिबे किंतु डेयरी रिलेटेड किछिटा नॉर्मल जिनस शेयर करि परिबे जदी कोनोसी रोग टाइप रो अछि कि गाय को कोन प्रकार रोग होउची किंतु मु सजेस्ट करबी आपण कोनोसी गाय रो किछि भी प्रॉब्लम होउची माने हेल्थ ऊपर तो आपण माने डायरेक्ट कांटेक्ट करिवे वेटनरी को डॉक्टर को तापर जाइकी जोठू आपण मेडिसिन नेबे किंतु वेटनरी फर्स्ट। तो सेकेंड गायटी पठे जाजपुर कुआखिया तो सी गोटे जर्सी गाय पठे से भी देखा फर्स्ट इलेक्ट्रिशियन आ कि बाछुरी जन्म कर फीमेल कप माने माई बाछुरीटे जन्म करी तो आपण मानक गोटे जर्सी गाय जदि नबार अच्छी भल मिल्किंग कहीं से कहते तो तार मिल्किंग जोटा अच्छी 13 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी तो 13 लीटर गोटे फर्स्ट इलेक्ट्रिशियन भाया इलेक्ट्रिशियन आपन संगे आउ थे कांटेक्ट करिकी कन्फर्म करदे किंतु देखिया भीतर तो भल ठीक अच्छी तो आपण मैंने यदि 13 लीटर गोटे गाय नवाक चाहूँगी घरे रखी प्रॉफिटेबल हवा चाहूँगी ताले आपण एक गायटी को चूज करें आ माई बाछुरी भी पाइपर आ 35,000 माने 35,000 ताकू भी सी कंसेसन करेंगे जदि आपड़ से विजिट करी गायटी को किणुंट ताले 35,000 भी सी कम टिके करेंगे तो आपण मैंने सागर डायरेक्ट कांटेक्ट करूँ डिस्क्रिप्शन में कांटेक्ट नंबर मिल जाए जाजपुर कुआखिया आपन को कौ रिलेटेड वीडियो दरकार तो आपण माने कमेंट करंतु तो से ऊपर मु आइडिया आपन संगे शेयर करी आ को ब्रीड आपन चूज कले ओडिशा एनवायरनमेंट रे परफेक्ट अछि आ भल प्रॉफिट कमेई परिबे सेति पई आपन माने मते कमेंट करंतु तो मु सेति पई गोटे वीडियो बने देबी कि को ब्रीड आपन माने चूज करिवे। ताले नेक्स्ट गायटी पठे चंदी भद्रक धामनगर तो भद्रक धामनगर जो भी लोग अच्छा से माने तो आगे जाइए विजिट करंतु गायटी को देखंतु गायर जस्ट किछिटा डिटेल्स नाही एक्चुअली किंतु गायर फोटो वीडियो वगैरह देखंतु यदि गायटी की पसंद आपन को आछि आपन डायरेक्ट ताको कांटेक्ट करंतु भाई को आ धामनगर रु जदि आपन गाय किनिया चाहूछन्ती ताले सिटी जाई विजिट करंतु काइना डिटेल एते से कहि नांदी आपन डायरेक्ट विजिट करंतु ताका संगे कांटेक्ट करंतु कांटेक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जियो भद्रक धामनगर रु जदि आपन गाय किनिया को चाहूछन्ती गायटी को एथिरे देखि दियंतु केमती लागुची आपन फर्स्ट देखंतु तापर आपन ताको कांटेक्ट करंतु डिस्क्रिप्शन में नंबर अच्छी भद्रक धामनगर तो आपन भाई संगे कांटेक्ट करिकी गायटी को किणंतु। तो आज वीडियो शेष हो गला कहीं समस्त इनफॉरमेशन मुझे आपन संगे शेयर करी आपन को वीडियो केमती लगला और मो सपोर्ट आपन को केमती लगुच आपन माने कमेंट जरूर करंतु आ सपोर्ट जदि भल लगी ताले आपन माने मोर न्यू चैनल जोटा कि माई बिजनेस डे सेटा को सब्सक्राइब करंतु कहीं आपन को बिजनेस ऊपर बहुत सारा आइडिया शेयर करिवार अछि तो आपन माने जाई माई बिजनेस डे चैनल को सर्च करंतु आ सब्सक्राइब करंतु आ रहूची नेक्स्ट वीडियो रे पुणी भेट हवा से पर्यंत जय गोपाल जय गोमाता।